ये आवाज़ें आप लाइव में पहली बार सुनोगे। तो सबसे पहले 40,000 साल पहले एग्जिस्ट हो चुके इंसानों की तरह एक स्पीसीज नियंत्रण की खोपड़ी की स्टडी करके उनकी आवाज़ें निकाली गई हैं। वो कुछ ऐसा बोलते थे। 1, 2, 3। नेक्स्ट मैं प्रे करूँगी कि इस वीडियो के अलावा ये आवाज़ आपको कभी भी सुनने को ना मिले, क्योंकि ये आवाज़ है न्यूक्लियर एक्सप्लोजन की। सुनिए। फाइनली सबसे तेज़ आवाज़ होती है यूनिवर्स में दो ब्लैक होल के टकराने की, जिसे साइंटिस्ट ने हमारे लिए जुगाड़ लगा के उसको साउंड में कन्वर्ट किया है। आप भी सुनिए।